आप सभी ने हमारी पिछली वीडियोस में देखा होगा लाइटनिंग सेटअप उतना अच्छा नहीं था, इसलिए हमने अमेज़न से एक लाइटनिंग सेटअप का अरेंजमेंट मंगवाया है और मैं अभी आपको इसको अनबॉक्स करके दिखाने वाला हूं। साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप इसे कैसे सेटअप कर सकते हैं और अपने हिसाब से आप इसे कैसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं आप इसको अनबॉक्स कर लेता हूँ। बॉक्स के अंदर हमारे पास ये तीन चीज़ें निकली है। पहला जो है वो स्टैंड है, स्टैंड सोफी कंपनी का है और इसका मॉडल नंबर है SP250। इसे कैसे एडजस्ट करना है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। अभी हम बात कर लेते हैं इसकी। इसे हम बोलते हैं बी ब्रैकेट और इसके अंदर काफ़ी चीज़ें दी हुई है, मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला इसके अंदर ये जो हॉल दिया हुआ है, इसके अंदर हम अम्ब्रेला को फिट कर सकते हैं। और अम्ब्रेला कहीं आप बारिश वाला मत समझना, ये लाइटनिंग सेटअप के लिए है। तो आप इसे यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं और यहाँ से आप इसे टाइट कर सकते हो। ये जो बोल्ट दिया हुआ है इसे आप यहाँ पर टाइट करके उस अम्ब्रेले को एडजस्ट कर सकते हो। उसके अलावा मैं बात करूँ इसकी, तो ये जो है आप अम्ब्रेला को किसी भी एंगल के अंदर इसे मोड़ करके घुमा सकते हो। जैसे कि ये दिख रहा होगा आपको, अम्ब्रेला को किसी भी एंगल में आप इसे एडजस्ट कर सकते हो। अब ये तीसरी चीज़ जो आपको ये दिख रही होगी, ये हमारे स्टैंड के अंदर फिट होगा। मैं आपको बताऊं, ये हमारा स्टैंड है और जैसे हम फ्री करेंगे यहाँ से, उसके बाद में हम इसके अंदर इसको फिट करेंगे। उसके बाद में अम्ब्रेला वगैरह बाकी चीज़ें एडजस्ट होगी। तो अब मैं आपको सेटअप करना बताता हूँ, इसे कैसे सेटअप करते हैं। तो मेरे हाथ में अभी बी ब्रैकेट है, बी ब्रैकेट को हम इसके अंदर लगा देते हैं। तो मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। ये इस तरीके से इसमें लगाना है और इसे यहाँ से हमें टाइट करना है। यहाँ मैं इसे कस देता हूँ और कसने के बाद में ये इसके अंदर फिट हो जाएगा। तो देखिए ये यहाँ पर अभी फिट हो चुका है बिल्कुल। और जैसा कि मैंने आपको बताया था, इसके अंदर हम अम्ब्रेला लगा सकते हैं। तो मैं आपको अम्ब्रेला लगा के दिखाता हूँ। तो ये हमारा अम्ब्रेला इसमें फिट हो सकता है। इसमें आप देख सकते हैं ये हमारा अम्ब्रेला लग चुका है। अब मैं आपको दिखाऊं ये जो है ये किस काम में आता है। इससे हम अम्ब्रेला को किसी भी एंगल के अंदर फिट कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं अम्ब्रेला का एंगल यहाँ से चेंज हो रहा है और जैसे मान लो कि ये एंगल आपके लिए सूटेबल हो तो आप यहाँ से इसको टाइट कर सकते हो। ओके, तो अभी मैं आपको इसको निकाल देता हूँ, बाकी चीज़ें बताता हूँ मैं आपको। मैं अम्ब्रेला साइड में रख देता हूँ अभी। और उसके अलावा जैसे कि आपको ये दिख रहा होगा, तो इससे क्या करना है आपको, इससे आप इसकी हाइट बढ़ा सकते हो। मैक्सिमम इसकी हाइट 8 फीट तक होती है और मिनिमम इसकी 4 फीट है। तो अभी अगर आप इस दोनों रोड को बाहर निकालते हो तो मैक्सिमम हाइट जो है 8 फीट वो आपकी पूरी यहाँ पर कवर हो जाएगी। तो इसको मैं वापस शॉर्ट इसके अंदर लगा देता हूँ। इसके अंदर फ्रेंड्स स्प्रिंग भी है और इसके अंदर भी जैसे आप इसको खोलते हो ओपन करते हो तो इससे भी आप इसकी हाइट को बढ़ा सकते हो। उसके अलावा ये जो तीसरी चीज़ है, ये इसको आपको जब ओपन करना है, जब आप इस स्टैंड को खोलते हो, खोलते टाइम इसे ओपन करना है और इसको नीचे की तरफ प्रेशराइज करना है ताकि ये यहाँ पर आपको ये 3 लैग्स दिख रहे होंगे इसके, ये ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएंगे। जैसे आप यहाँ से इसको प्रेशराइज करोगे तो ये ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा। तो ये जो सेटअप है हमारे को लगभग 1075 में पड़ा है और आप इसे अमेज़न से मंगवा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को उनकी लिंक मिल जाएगी और वहाँ से आप इसे बाय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये आज का हमारा वीडियो था जो कि हमने खुद के लिए लाइटनिंग सेटअप मंगाया है। तो आप ये लाइटनिंग सेटअप आपको 1075 जो कि हमने मंगवाया है उससे कम में चाहिए तो हमारी अगली वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैं इसी से रिलेटेड हमारी अगली वीडियो बनाने वाला हूँ जिसके अंदर मैं आपको बताऊँगा कि ये जो जुगाड़ है आपको इससे भी सस्ता कैसे पड़ सकता है। तो आप हमारी अगली वीडियो ज़रूर देखें और आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें।